शहर के आसमान से जब बरसात उतर के आती है, रूफटॉप पे वो गिरती बूंदें जैसे सरगम बजाती हैं। शाम के दिए रोशनियों में भीग जाते हैं, सड़कें चमक उठती हैं जैसे सपने निखर जाते हैं। शीशे पे फिसली बूंदें अपनी कहानियाँ सुनाती हैं, शहर के कोने कोने में नई जिंदगी जगाती हैं। रौनक में ढाल के बरसात का ये अनमोल रंग शहर भी बन जाता है खुद में एक खिलता आंगन।